हेलो दोस्तों, नमस्कार। देखिए, जो वीडियो है जूनियर असिस्टेंट 2019 की जो टाइपिंग टेस्ट चल रही है 23 जून से और 28 जुलाई 2021 तक होनी है, उसी को लेकर है। देखिए दोस्तों, आज हैं 16 जुलाई 2021 और आज तक देखा जाए तो लगभग 10,000 बच्चों का टाइपिंग टेस्ट हो चुका होगा। मतलब 10,000 बच्चों को बुलाया गया होगा, लेकिन वहाँ पर कितने % बच्चे उपस्थित हो रहे हैं दोस्तों? तो लगभग 60% बच्चे उपस्थित हो रहे हैं। ठीक, तो 60% बच्चे जब उपस्थित हो रहे हैं तो आज तक लगभग 6,000 के आसपास के बच्चों की टाइपिंग टेस्ट हो चुकी होगी। और जिन लोगों की टाइपिंग टेस्ट हो रही है उन लोगों को वहीं पे पता चल जा रहा है कि वो क्वालिफाई हैं कि नहीं क्वालिफाई हैं। अगर देखा जाए दोस्तों तो 50% बच्चे क्वालिफाई हो रहे हैं, चाहे कितनी भी अफवाह उड़े। देखिएगा, जब रिज़ल्ट आएगा डीबी टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा तो डीबी टेस्ट के लिए बच्चे बस मिलेंगे, उससे अधिक नहीं होंगे, क्योंकि डीबी टेस्ट पे पता चला है कि 3 गुना बच्चों को, डीबी के लिए 3 गुना बच्चों को बुलाया जाएगा। और लगभग टोटल बच्चे जो टाइपिंग टेस्ट देने जा रहे हैं दोस्तों, मतलब 28 जुलाई तक जो बच्चे पहुंचेंगे वो लगभग 9,000 के आसपास बच्चे होंगे, जिसमें 50% बच्चे एकदम सिक्योर है कि फेल हो रहे हैं। ठीक, मतलब 4500 बच्चे पास होंगे। और अगर डीबी टेस्ट के लिए 3 गुना, डीबी के लिए 3 गुना बच्चों को बुलाया जा रहा है तो वही 4200 के आसपास के बच्चों को बुलाया जाएगा, जिसमें जो लोग क्वालिफाई हो रहे हैं उन लोगों को डीबी के लिए अवश्य जाना पड़ेगा। और एक खुशखबरी है सभी लोगों के लिए, क्योंकि डीबी सबकी होगी। और मेरिट की बात करें दोस्तों तो मेरिट तो डीबी के बाद तय की जाएगी कि क्या मेरिट जा रही है। ऐसे तो बहुत सारे यूट्यूबर हैं जो मेरिट को लेकर बच्चों को परेशान करके रख दिए हैं। कोई बता रहा है कि 70 के आसपास मेरिट जाएगी, तो कोई कह रहा 75 के आसपास जाएगी, कोई कह रहा 80 से ऊपर जाएगा, और कई लोग तो ऐसे हैं जो कह रहे हैं कि 90 के आसपास मेरिट जाएगी। तो मेरिट को नज़रअंदाज करते हुए जिन लोगों की टाइपिंग टेस्ट अभी बची हुई है वो लोग अपनी प्रैक्टिस पे ध्यान दें, क्योंकि टाइपिंग टेस्ट अगर अच्छी होगी तो क्वालिफाई होंगे। अब देखिए दोस्तों, अगर आप लोग का टाइपिंग टेस्ट हो चुका है और आप लोग क्वालिफाई हैं तो अपनी मेरिट ज़रूर इस वीडियो के कमेंट में बताइएगा कि आपका कितना बन रहा है। ठीक, कि एक अनुमान लग सके, और अधिक लोगों का कमेंट जब आएगा तो एक अनुमान लग जाएगा कि मेरिट कितनी जाने वाली है। और इसमें कोई परेशान होने की बात नहीं है दोस्तों, क्योंकि यह बहुत ही फास्ट इसका ज्वाइनिंग कराएगा। क्योंकि जैसे ही हमको लगता है टाइपिंग टेस्ट कंप्लीट होगा उसके बाद डीबी के लिए सबको बुलाया जाएगा। हमको लगता है कि सितंबर तक रिजल्ट दे देगा, क्योंकि चुनाव आने वाली है और वैकेंसी सरकार को देनी है, दिखानी भी है। ठीक, तो मुझे पूर्ण रूप से विश्वास है कि सितंबर से अक्टूबर तक इसकी ज्वाइनिंग होनी स्टार्ट हो जाएगी। और डीबी हमको लगता है कि अगस्त में करवा लेंगे, अगस्त लास्ट तक के डीबी ज़रूर करवा लेंगे। तो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपकी कितनी मेरिट बन रही है, ज़रूर बताइएगा दोस्तों। अगर आप बताते हैं, मुझे सपोर्ट करते हैं, तो एक अनुमान के बाद एक पता चल जाएगा कि एक्सपेक्टेड कट ऑफ कितनी जाने वाली है, मतलब फाइनल जो कट ऑफ जाएगी वो कितनी जाने वाली है, अगर आपके कमेंट आते हैं तो। अगर अच्छा लगे वीडियो दोस्तों तो वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा, और अफवाह से बचे, एक्सपेक्टेड कट ऑफ कितना जाने वाला है इस पर बिल्कुल ध्यान न दें, अपनी टाइपिंग पर ध्यान दें। और जिन लोगों की टाइपिंग टेस्ट हो चुकी है वो लोग वीडियो देखना बिल्कुल बंद कर दें कि क्या जाने वाली है क्या नहीं जाने वाली है, आज का मैटर क्या रहा है। मैटर से कोई मतलब नहीं है दोस्तों। पेट का 20 अगस्त को पेपर है, उसकी तैयारी सभी लोग करें। और लेखपाल के लिए अपनी इतनी नींव मजबूत करें तैयारी का कि लेखपाल में सिलेक्शन हो, जूनियर असिस्टेंट में हो जाए तो बहुत ही अच्छा है। अगर नहीं होता है तो लेखपाल की तैयारी जरूर करें। धन्यवाद दोस्तों।